देख सकते हो दोस्तों, इसका गैप कतई मिला हुआ है। अगर गैप को नहीं खोलोगे तो बाइक कभी स्टार्ट नहीं होगी। प्लग का गैप नहीं खोलोगे तो बाइक स्टार्ट नहीं होगी, और स्टार्ट करने के लिए आपको गैप को बढ़ाना होगा। देख सकते हो इसका गैप मिला हुआ है, इसे अब मैं बढ़ाता हूँ। देख सकते हो मैंने इसका गैप बढ़ा दिया है। अब ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ये देख सकते हो इसका गैप बढ़ चुका है। अब इसे बाइक में लगा सकते हैं आप और गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी।